बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्तों अब आप खैर वाफियत से होंगे। रियाज हुसैन बात कर रहा हूँ बिस्मिल्लाह गोट फार्म डेरा गाजी खान से। दोस्तों आज जो आपको बकरियाँ दिखा रहा हूँ इनके साथ एक ब्रीडर भी है और बकरियाँ भी माशाल्लाह बड़ी ज़बरदस्त हैं। और जो ब्रीडर है ना वो बकरियों के रेट के साथ मैं दूंगा आपको। रेट इनका बहुत कम है। काफ़ी दोस्तों की फरमाइश थी रियाज भाई प्रेगनेंट जो है ना आप टेडी दिखाएं जो 4 बच्चे देती हैं और 3 बच्चे देती हैं। 3 से 4 बच्चे देने वाली ये बकरियां हैं मेरे दोस्त। मैं इनको बाड़े के अंदर खड़ा के भी आपको दिखाता हूँ और चला फिरा के भी दिखाता हूँ और ये भी बताता हूँ ये कितना बकरियां टोटल हैं। और टोटल जो है ना मेरे भाई ये तादाद जो है ना ये 30 की है। 30 बकरियों की तादाद है। आप इसको देखिए मैं करीब से दिखा देता हूँ, फिर मैं बाड़े के अंदर भी आपको खड़ा के दिखा देता हूँ। बकरियाँ वाइट इसमें ज़्यादा हैं और कुछ जो है ना माशाल्लाह अब लग में भी हैं। और बाड़े की दियो यार, और बाड़े के अंदर मैं आपको इनको दिखाता हूँ खड़ा के। ये देखें बाड़े के अंदर जा रही हैं और फिर जो है ना आपके साथ रेट शेयर करते हैं। जिस दोस्त को वीडियो अच्छी लगे लाइक और कमेंट्स आपने देना है मेरे भाई। चैनल पे पहली बार दोस्त जो है ना सिर्फ उनको रिक्वेस्ट होती है थोड़ी सी, मेरे भाई चैनल को भी आपने सब्सक्राइब करना है। ये चारा खा रही हैं मेरे दोस्त, आप इनको चारा भी दे सकते हैं और अगर फीड देना चाहें यानी कि अभी गर्मी के सर्दी के मौसम में आप इनको फीड भी दे सकते हैं। फीड जो होती है वो वंडा जिसे कहते हैं आप, वो सिर्फ गर्म रखता है इनको और इनका वेट वंडा नहीं बढ़ाता। गोश्त वाला वंडा और होता है और गर्म रखने के लिए वंडा इनके लिए और होता है। बाकी ये प्रेग्नेंट है मेरे भाई, ब्रीड हो चुके हैं, इसलिए इनके साथ जो ब्रीडर है वो मौजूद खड़ा है। तो अपने दोस्तों को मैं ये मैसेज दूंगा कि भैया अगर आप जब भी लें जानवर तो चेक करके लिया करें। जैसे आप आंखें बंद करके मंगवा लेते हैं किसी से भी तो फिर आप उनको गिला शिकवा करते होंगे। लेकिन काफ़ी दोस्त मुझे कहते हैं मैसेज करते हैं रियाज भाई जो है ना फ़लाँ से हमने फार्म से माल मंगवाया तो वो बिल्कुल अच्छा नहीं था, मसला था। तो भाई दोस्त अगर आप अच्छे फार्म से माल ख़रीदोगे तो आपको कभी कोई टेंशन नहीं होगी। मैं आपको एक बात बताऊं, हर बंदा अपने आप को ईमानदार कहता है, चाहे जो भी होगा वो अपने आप को ईमानदार कहेगा। जो सुबह से लेकर शाम तक झूठ बोलेगा वो भी अपने आप को ईमानदार कहता है मेरे भाई। इंसान बातों से बिल्कुल, कुछ बुजुर्ग कहते हैं इंसान बातों से भी परखा जाता है। लेकिन मेरे दोस्त आप जितना हो सके आप एक अच्छे फार्म से ख़रीदारी किया करें। बाकी मैं आपको जो बकरियां दिखा रहा हूं ये बकरियां टोटल 30 हैं। उम्र इनकी है ना पहले सुबह वाली हैं कुछ और दूसरे सुबह वाली भी हैं। ये बताओ यार, पहले सुबह में भी हैं और दूसरे सुबह में हैं सेहतमंद। इसकी ये एक मेरी देखो माल मेरा जो भी होता है ना अच्छी खुराक पे हम रखते हैं ना तो सेहतमंद होता है, मोटा ताज़ा डबल हड्डी का। और बकरियां माशाल्लाह प्रेग्नेंट भी हैं, खड़े कान में भी हैं और छोटे कान वाली सारी बकरियां खड़े कान छोटे कान वाली हैं। कोई ऐसी नहीं है जो आम बकरी हो, तो सारी माशाल्लाह बेहतरीन है। कलर हर के अपने होते हैं लेकिन ज़्यादातर जो है ना इसमें बकरियां छोटे कान में हैं। और ये बकरियां मैंने आपको दिखा दिया है। उम्मीद करता हूँ वीडियो मेरी पसंद आई होगी। ब्रीडर आप देख लें एक बार, बड़ा ब्रीडर है माशाल्लाह, फुल हैवी ब्रीडर है। और ब्रीडर भी इसी रेट पे होगा जिस रेट पे आपको मैं बकरियां दूंगा। लेकिन रेट एक दूंगा, रेट एक दूंगा, कमी बेशी नहीं होगी। और आप हमसे रब्ता करेंगे तो इंशाल्लाह आपके साथ फ़ौरन डील होगी। सस्ते इस वक्त रेट हैं दोस्तों, जब ये 10-12 दिन गुजर जाते हैं ना तो फिर बकरी का रेट 5,000-8,000 ऊपर हो जाता है। अभी रेट कम है, आप अभी फ़ायदा उठा लें मेरे भाई। तमाम दोस्तों को मैं, जो मेरे सब्सक्राइबर हैं, व्यूवर हैं, जो मेरी वीडियो देखते हैं भाई, उनको तो मैसेज मेरा पहुंच जाता है हर रोज़ का। दोस्तों अगर ख़रीदारी करनी है तो कर लें, अभी बाद में भी माल तो ख़त्म नहीं होता लेकिन रेट ज़रा हाई हो जाते हैं, ऊपर हो जाते हैं। तो इस वजह से ज़रा ना फिर आप पूरे रेट पे लेते हैं। अभी जो है ना आपके लिए रेट कम होता है। वैसे तो मेरा पूरे पाकिस्तान से रेट कम होता है। मुझे ये भी आपको पता होना चाहिए कि रियाज भाई का रेट पूरे पाकिस्तान से कम होता है। तो आज की वीडियो में 30 बकरियां और एक बकरा, यानी 29 बकरियां और एक बकरा। और बकरियां देखें सारी सेहतमंद यार, ये देखें क्वालिटी देखें, ये घास खा रही हैं। ऐसी चीज़ें आप रखो मेरे भाई जिससे आपको नफ़ा भी हो, फ़ायदा भी हो और आप कमा भी सकें। बाकी मैं इनके आपको रेट दे देता हूँ इंशाल्लाह। तो रेट के हिसाब से मुझे बताएं मेरे भाई कैसा है रेट। बहुत कम रेट है मेरे दोस्त। ये बकरियां जो बकरे के साथ भी रेट होगा मेरे भाई 25,000 रुपये में। अकेली लेंगे तो अकेली कोई 28, 30 की, 40 की मिलेगी। अगर सारी लेंगे तो 25,000 के हिसाब, बकरा भी 25 का मिलेगा। जो बकरा 60,000 रुपये का हम वो भी आपको 25 में देंगे। ठीक है मेरे भाई, इंशाल्लाह उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर मेरा हक बनता है। बाकी जो है ना
हमारी बात तो सुनिए। इतनी मेहनत से हमने वीडियो बनाया है, एक लाइक तो बनता है। इतने बड़े यूट्यूब पर आप अगली दफा कैसे ढूंढेंगे? तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी को प्रेस कर दे। डरिए मत, ऐसा करना बिल्कुल फ्री है, आपका कोई पैसा नहीं लगेगा।